Bill number 14. Second bill application. First word dismissed and withdrawn after recording the. लोग लड़ लेते हैं और फिर मामला यहाँ तक पहुँचता है कि कोर्ट कचहरी अदालत तक पहुँच जाता है। इसी तरह का कि मामला है, आपस में मारपीट का मामला है। इसमें ज़मानत के लिए याचिका है, इसकी सुनवाई होगी। इसको सुनेंगे तो हमको ये पता चलेगा कि अगर कोई वाइटल इंजरी नहीं है, मतलब कोई जानलेवा अगर चोट नहीं है, तो बेल के चांसेस बढ़ जाते हैं। पर इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखने वाली चीज़ है कि चांस तो ज़रूर आपके बेल के बढ़ जाएंगे, मगर 9 महीने भी कम नहीं होते ना। 9 महीने तक अंदर हैं तो ये भी अपने आप में सज़ा तो हो ही गई, फिर केस चलेगा, तमाम चीज़ें होंगी। तो देखिए इस केस को। Statement of the victim lordship. होगा इसके स्टेटमेंट। Statement has been recorded. Annexure 8 there. पेज 11. पढ़िए। मैं न्यायालय में जेल से बीसी के माध्यम से उपस्थित आरोपी समीलाल कोरी को जानता हूं, क्योंकि वह मेरा पड़ोसी है एवं मोहल्ले में रहता है। घटना 14/22 के शाम लगभग 4:30 बजे के उस समय मैं अपने घर पर था। तभी मेरी भाभी पिंकी पाठक ने मुझे आकर बताया कि अभियुक्त समीलाल कोरी गाली गलौज कर रहा है। आरोपी के मकान के निर्माण में हमने नगर पंचायत में आवेदन देकर काम रुकवा दिया था। नगर पंचायत ने मौके पर आकर आरोपी के मकान का काम रोक दिया था, जिसके बाद से आरोपी हमसे गाली गलौज कर रहा था। आरोपी समीलाल कोरी ने का ये कहना कि 2 फीट जगह दबा दी थी, उसी का विवाद था। जगह दबा दी थी, जिस बात से हमारा आरोपी से विवाद चल रहा था। जिस दिन नगर पंचायत के द्वारा आरोपी का काम रोक लगा दी गई थी, उस दिन से हम लोगों के साथ गाली गलौज करता रहता था। आरोपी के विरुद्ध 14 तारीख के बीच में मेरी भाभी व मैंने मारा है ना आपने। क्रॉस में क्या है? क्रॉस में आया है लॉर्डशिप। पहले तो ये डिस्प्यूट आया कि ये कंटिन्यू हमको परेशान करते थे, हमारे मकान का काम रुकवा दिया था। इसमें आ गया लॉर्डशिप, ये 4 दिन एडमिट थे और ये क्लियर आया कि इनकी कोई जगह इन्होंने नहीं दबाई थी। ये प्रेजेंट हमें जगह से मतलब नहीं, हमें इंजरी से मतलब है। वी आर नॉट डिसाइडिंग अ सिविल सूट। सिविल सूट का नहीं, वो डिस्प्यूट था उनका, पूरा सिविल डिस्प्यूट था। कहीं पे नहीं आया कि इनके पास भी कोई वैलिड और इफेक्टिव डॉक्यूमेंट्स थे। और जो हॉस्पिटलाइजेशन था इसका 4 डेज का था। 4+3 4 दिन सरकारी अस्पताल में, 3 दिन नेशनल हॉस्पिटल 7 डेज का था। उसके एग्जामिनेशन होगा, टेम्परिंग का कोई वो नहीं है और अच्छी कंडीशन में उसने वहां पे वो दिए स्टेटमेंट। अनुराग साहू, लर्नेड काउंसिल फॉर द एप्लीकेंट समीलाल कोरी। This is second bail application on behalf of the applicant under section 439 CRPC. Case crime number 30 of 2022 is registered at PS Bareilly, district Jabalpur for offence under section 294, 323, 307 IPC. He is in custody since 15/1/2022. It is submitted that first application, next para, it is submitted that first application was dismissed as withdrawn by order dated 21st April 2022 with liberty to renew prayer once victim is examined. Submitted that victim was examined on 26th July 2022 and it is evident from his evidence itself that he has admitted that he remained in hospital for 4+3 days. He is perfectly normal. Injury was on his shoulder as is admitted by him and not on any other vital part of the body. Full stop. Taking all these facts into consideration, that victim has been examined. Applicant is in custody for over 9 months, for about 9 months. Taken a trial is going to take time. There is no criminal history. Criminal history है नहीं है? 4 केसों की है। 2 केस क्रिमिनल हिस्ट्री 4 केस। 107/16 का और 327 का। बताइए क्या है क्रिमिनल हिस्ट्री? क्रिमिनल 3 केसों की है लॉर्डशिप। एक आर्म्स एक्ट भी है। आप बताइए ना कौन से नंबर है? 196 क्राइम नंबर 196/2020। ये 10/5/20 का है लॉर्डशिप। दे दीजिएगा क्रिमिनल हिस्ट्री ऑफ 3 केसेस looking to this 50,000 to sureties, but none is for any heinous offense. करके दे दीजिए।